रोम रोम भाइयों। रहा नहीं जाता। लल्लू भाई, हाँ भैया। गांव में की बहुत बढ़िया समस्या आ गई भाई। कौन समझ? अरे भैया के मुर्गा का वजिया ना निकाल पाओ थे। हाँ हाँ निकाल ले। बढ़िया निकल पाई हुई। मुर्गों से अच्छा आवाज निकाल रहा है। अच्छा चला आओ कल्लू, हम जाते सुते। ऐसा आवाज निकल गया ना मुर्गा वाला के हमारे एकदम नींद टूट जा। चला ठीक। मम्मी रे, बाप रे। चल अब बोलिए, सुते जाते। नहीं चले 4 बजे भोरे का आवाज निकाले कि दोपहर का कपड़ा पहन के चिल्ला लगे रे कुकुड़ कुड़ी। नो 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 नो।